आप इस वीडियो में देखेंगे फील्ड की टिक टिक नमूना दोष वीडियो, टिक टिक आवाज की सुधार प्रक्रिया, फील्ड में आने वाली टिक टिक आवाज। यदि ऐसे लक्षण देखे जाएं, तो नीचे दिए गए चेक पॉइंट्स का पालन करें। ब्लेड को मोटर के साथ ठीक से लगाएं और ठीक से अलाइन करें। अगर ब्लेड मुड़ा हुआ है या डैमेज है तो उसे न लगाएं। तीनों ब्लेड एक ही वजन के होने चाहिए। संशोधात्मक कार्रवाई, स्प्रिंग और डैम्पिंग वॉशर स्थापित करें। जैसा आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, यहाँ वॉशर स्प्रिंग और डैम्पिंग वॉशर का पार्ट डिस्क्रिप्शन और पार्ट कोड दिखाया गया है। ये रिपेयर प्रक्रिया जुलाई 2025 से पहले बने एरोस्लेक फैन और अक्टूबर 2025 से पहले बने एरोसेंस व एयर क्वाइट न्यू फैन मॉडल पर लागू है। इन तारीखों के बाद बने फैन फैक्ट्री से ही जरूरी बदलावों के साथ आते हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, मुख्य बदलावों के तहत डैम्पिंग वॉशर और डैम्पिंग स्प्रिंग को अतिरिक्त रूप से जोड़ा गया है। अब हम वीडियो में दिखाए गए की असेंबली स्टेप्स को देखेंगे। Thank you for watching.